हेलो दोस्तों, मैं उर्मिला राकेश और मैं इस फाइटोविज के बारे में आप लोगों को थोड़ी सी कुछ जानकारी दे दूं, क्योंकि जब से मैं इसे खा रही हूँ मैं बहुत ही एनर्जेटिक हूँ और मेरे पेट में कब्ज़ रहता था। कब्ज़ का शिकायत नहीं है, अब मेरा पेट एकदम क्लियर रहता है। और जानते हैं कि शरीर में, बॉडी में जो भी प्रॉब्लम होते हैं सब पेट से ही होते हैं। और जब से मेरा पेट साफ़ रह रहा है मैं बहुत ही एनर्जेटिक के साथ साथ फुर्तीला महसूस कर रही हूँ। और ये कोई दवाई नहीं है, इट्स वेरी मिरेकल्स प्रोडक्ट। यह एक संजीवनी बूटी भी आप इसे बोल सकते हैं। और ज़रूरी नहीं है कि आप बीमार हैं तभी इसे इस्तेमाल करें, यह स्वस्थ व्यक्ति भी इसे इस्तेमाल कर सकता है। धन्यवाद।